यूक्रेन में एक शहर बसाया जा रहा था जिसका नाम था प्रीपेड। क्या शहर था? प्रीपेड। तो प्रीपेड शहर को बिजली दिया जाएगा, उसी लिए इसे बनाया गया था। उद्घाटन से पहले सीनियर लोग आ रहे थे देखने के लिए, तो जूनियर वक्त कूदने में लगता है सर, कूदला के चक्कर में उड़ा दिया, सारे लोग तबाह हो गए और उस दिन तो मर गए। अब अगले दिन इसको बंद करना जरूरी है क्योंकि इसमें से जल रहा था, धुआं निकल रहा और प्रदूषण होगा। तो इसके लिए बोरिक एसिड, कौन सा दिया जाता है? बोरिक एसिड। इसके ऊपर क्या छिड़का जाता है? बोरिक एसिड। अब सेना को बुलाया गया बोरिक एसिड छिड़कने के लिए। हेलीकॉप्टर से सेना ने बोरिक एसिड छिड़का तो बुझ तो गया, तब तक हेलीकॉप्टर प्रदूषित हो गया, सेना के सारे जवान मर गए। फिर उसी हेलीकॉप्टर से दूसरे जवान आए।